ਓ ਓੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਅਕਾਲਮਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ दृष्ट रोग पचमुए पतंगा नाद रोग खप गए कुरंगा जो जो दिसे सो सो रोगी रोग रहत मेरा ਸਤ ਗੁਰ ਜੋਗਿਲ ਜੋ ਜੋ ਦੇ ਸੋ ਸੋ ਰੋਗ ਰਹਿ ਤੂ ਮੇਰਾ ਸਤ ਗੁਰ ਜੋਗਿਲ ਜੋ ਜੋ ਦੇ ਸੋ ਸੋ ਰੋਗ ਜੋ ਵੀ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰੇ ਰੋਗ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ ਰੋਗ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਚੱਲਦੇ ਫਿਰਦੇ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਰੋਗ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਰੋਗੀਆਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਇੱਕ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖ ਇੱਕ ਐਸੀ ਤਖਤੀ ਹੈ ਜਿਸ ਦੇ ਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਰੋਗ ਲਿਖੇ ਹੋਏ ਨੇ ਪੜਨ ਦੀ ਸਮਰਥਾ ਹੋਵੇ ਮਨੁੱਖ खुद पढ़ सकता है वरना ये तख्ती खुद भी बोलन लग पी और खुद भी बयान कर रूहे जमीन जो अपने खुद पढ़ के सुना दी। मैं दुखी हाँ यह रोग है धन गुरु नानक देव जी महाराज कहने हर रोगी दुखा की भंट है सिर्फ खोलन की देर है जरा जि खोली है सवाए दुखा दे और कुछ निकलता ही नहीं दुख की पंडा खुलिया सुख ना निकसे गुरु नानक देव जी महाराज कहने हर मनुख दुखा की पंड है जरा खोलीए रंचक मात्र भी सुख लभदा नहीं दुख है दुख है इसी तरीके के महान दार्शनिक सन जो हजार साल पहले भारत की भूमि बच्चे होया वैसे थे नाम सिद्धार्थ से लेकिन बाद बिच गौतम बुद्ध का कहलाया उत्तम बुद्ध वाला उत्तम सोचने वाला ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਮਹਾਪੁਰਸ਼ ਐਸੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਪਿੱਟੀ ਹੋਈ ਲਕੀਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਹੀ ਲਕੀਰਾਂ ਬਣਦੀਆਂ ਪਿੱਟੀ ਹੋਈ ਲਕੀਰ ਤੁਮਰਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜਿਹਨਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਰਸਤੇ ਆਪਾਂ ਜੋ ਸਤਿਪੁਰਸ਼ ਸਤਿਪੁਰਖ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਰਸਤੇਆਂ ਦਾ ਜੋ ਅਨੁਗਮਨ ਕਰੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਹੀ ਚੱਲਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਉਸ ਦੀ ਆਪਣੀ ਮਿਹਨਤ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸਿਰਫ ਪਿਛੇ ਹੀ ਚਲੇ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਦੋ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਜਗਤ ਵਿੱਚ ਐਸੇ ਹੋਏ ਨੇ ਇੱਕ ਮਹਾਤਮਾ ਬੁੱਧ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਇਹ ਖੁਦ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਤੇ ਖੁਦ ਰਸਤਾ ਲੱਭਦੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਚੱਲਣ ਦੇ ਨਾਲ रस्ता बनिया एक रस्ते का बौद्ध धर्म पै गया एक रस्ते का सिख धर्म पै गया यह में पिटी पिटाई लकीर त नहीं छे दो तो ने बुलंद वाग एक गल कही है जन्म दुख है जीवन दुख है मरण दुख है अगर जन्म दुख है ਮਰਨ ਦੁੱਖ ਹੈ ਤੇ ਜਨਮ ਤੇ ਮਰਨ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਜੋ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਵੇਂ ਕਣਕ ਦੇ বীਜ ਤੋਂ ਕਣਕ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਚਣਿਆਂ ਦੇ ਬੀਜ ਤੋਂ ਚਣੇ ਹੀ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਗਰ ਜਨਮ ਦੁੱਖ ਹੈ ਤਾਂ ਇਸ ਦੁੱਖ ਦੇ ਸਾਰਾ ਜੀਵਨ ਦੁਖੀ ਹੋਵੇਗਾ ਕੁਝ और अंत में एक बहुत बड़े दुख की मोहर लगेगी वो है मरण अनुग्रनाथ देव जी महाराज की वाणी का प्रमाण है प्रभु जन्म मरण नेवा प्रभु जन्म मरण नेवा हार परे द्वार कई दफा दार्शनिक चिंतक हैरान ने वाले महात्मा बुद्ध न पढ़ वाले इतना दुख है इतना दुख है इतना दुख है और इतने रोग ने इतने रोग ने मनुख जी किस तरह कोई जवाब है आशा करके जी कि शायद कल ना हो तो शायद दे जी लें आज दुख है ਸ਼ਾਇਦ ਕੱਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਅੱਜ ਦੁੱਖ ਹੈ ਕੱਲ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਪਰਸਾਂ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਅੰਤਨ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਦੁੱਖ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਮਨੁੱਖ ਜੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਸੁਖ ਦੀ ਆਸਾ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੀ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਸਿਰਫ ਸੁਖ ਦੀ ਆਸਾ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਦਾ ਤੇ ਦੁਖੀ ਹੈ ਆਸਾ ਸਰਬਸਤੁ इस वास्ते गुरबाणु महावाक धन गुरु नानक देव जी महाराज का महावाक आसा मनसा बंधने भाई करम करम बंधकार आसा के बहुत बड़ा बंधन है जीवाई जाएगी दुख दिवाई जाएगी इस तो फिर छुटकारा होना ही कठिन है और आशा करके जे धार्मिक कर्म के वह भी बंधन बनने शायद ए सुख दे सुख दे कौन दसे आसा ही दुख है कि आसा करके जो कुछ किया उस तरह सुख हो गया कि गुरु नानक देव जी महाराज कहने विच, अत दुख गाना मनमुख चित लाया जिसने अपने मन सामने रखे अपनी सोच सामने रखे सारा जीवन आसा बच्चे बतीत करता है और सारा जीवन फिर दुख द बतीत करता है क्योंकि सुख की तो सिर्फ आसा है कौल तो उसके दुख है एक विद्वान का ऐसा कहना है कि एक रिष्ट पुष्ट शरीर वालवन चालीस दिन रोटी तो बिना जी सरीर अंदर इतनी चरबी है शरीर रिजर्व भोजन इतना दे है, चालीस दिन जिंदा रख सकता एक मनुख दरम्यनी शरीर शंखला रखने वाला चालीस दिन रोटी तो बिना जी सकता गालबन दिन दिन पानी तो बिना भी जी प्राणायाम दी साधना ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ 8 ਮਿੰਟ ਸਵਾਸਾਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਵੀ ਕੀ ਸਕਦੇ ਸਵਾਸ ਬੜੇ ਕੀਮਤੀ ਪਾਣੀ ਬੜਾ ਕੀਮਤੀ ਰੋਟੀ ਬੜੀ ਕੀਮਤੀ ਪਰ ਰੋਟੀ ਦਾ 40 ਦਿਨ ਤਿਆਗ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਪਾਣੀ ਦਾ 3 ਦਿਨ ਤਿਆਗ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸਵਾਸਾਂ ਦਾ ਵੀ 8 ਮਿੰਟ ਤਿਆਗ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ तो एक गल स्पष्ट हो गई कि मनुख चाली दिन रोटी तो बिना जी सदै तीन दिन, दिन पानी तो बिना जी सकता है अठ मिनट सुसा तो बिना भी जी सकता है। लेकिन आशा तो बिना तो एक सैकंड भी नहीं जी सकता प्राणा यम की साधना भी आसा करवाए सब कुछ आशा दे बंधन दुखा के बंधन बन जाते हैं क्या अगर ये आस ही चढ़ रही है ही नहीं सुख है ही नहीं सुख शायद कोई नवी दुनिया द्वार खुल शायद कोई ऐसा जगत हो गया जिथे सुख हो गए पर जैसा जीवन है जैसा जगत है जैसे जीवन शैली है इध सुख की आशा में संजो के रखना ਇਹ ਤੇ ਹਥਕੜੀਆਂ ਨੂੰ ਕੰਗਣ ਸਮਝਣਾ ਹੈ। ਇਹ ਤੇ ਦੇਰੀਆਂ ਨੂੰ ਚਾਜਰ ਸਮਝਣਾ ਹੈ। ਇਹ ਤੇ ਜੇਲ੍ਹ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਘਰ ਸਮਝਣਾ। aur आलम ऐसा कह दे रहे हैं। लंबी कैद दी सज़ा भोगण आले उम्र कैदी। कैदह वाकै जेल दी तंग तारीफ ਕੋਠੜੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਘਰ ਹੀ ਸਮਝੇ। ਬੇੜੀਆਂ ਤੇ ਹਥਕੜੀਆਂ ਨੂੰ ਉਪੋਸ਼ਣ ਸਮਝ ਲੈਂਦੇ। ਅਗਰ ਬੇੜੀਆਂ ਤੇ ਉਪੋਸ਼ਣ ਹਥਕੜੀਆਂ ਉਪੋਸ਼ਣ ਦਿਖਾਈ ਦੇਣਗੇ। ਗਹਿਣੇ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰੀਆਂ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਬੇੜੀਆਂ ਨੂੰ ਤੋੜਨਾ ਹੋਵੇ। ਬੇੜੀਆਂ ਤੋੜਿਆ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਨ ਅਗਰ ਬੇੜੀਆਂ ਦੇਖਾਈ ਦੇਣ। ਹਥਕੜੀ ਕੱਟੀ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ ਹਥਕੜੀ। ਹਥਕੜੀ ਦਿਖਾਈ ਦੇ। ਅਰ ਜੇ ਹਥਕੜੀ ਕੰਗਣ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੀ। ਜੇਲੀ ਤੰ ਤਾਰੇ ਕੋਠੜੀ ਆਪਣਾ ਘਰ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕੌਣ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਏਗਾ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੀ ਤਮੰਨਾ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰਲੀ ਧਰਮ ਦੀ ਪਿਆਸ ਨੇ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਧਰਮ ਦੀ ਤਮੰਨਾ ਨੇ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀ ਆਧਾਰਾ ਮੇਂ ਇਹ ਘਰ ਬਣ ਗਿਆ ਮਨੂੰ ਧਰਮ ਦੀ ਤਮੰਨਾ ਕਿੱਥੇ ਆਗਣ ਹੈ ਭੋਸ਼ਨ ਬਣ ਗਏ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਗੁਣਾ ਦੀ ਦੌੜ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਅਧੇਰੇ ਦਾ ਜੀਵਨ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹ ਰੋਸ਼ਨੀ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਦਾ ਮਨੁੱਖੀ ਜਗਤ ਦੇ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਪਸ਼ੂਆਂ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਪ੍ਰਾਕ੍ਰਿਤਿਕ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪੱਥਰ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾਕ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਹਾਕ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਾਲ ਦੀ ਯਾਤਰਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ वनस्पति बन जाती और वनस्पति हजारों साल की यात्रा तो बाद कीड़े मकोड़े पशु पक्षी बन जाते हैं और पशु पक्षी भी साल की यात्रा तो बाद एक दिन मनुख बन जाता है यात्रा बड़ी लंबी है पशु भी रस्ते बच्चे वनस्पति रस्ते बिच है पत्थर भी रस्ते कई जन्म सैलगिर कर जैसे राजपथ पे ऐसी चल रही होगी शाराह पे जा रहे हो कोई साथों अग्गे है कोई पीछे है कोई बहुत पीछे है कोई बहुत अग्गे है इसी तरह कह सकते हैं पत्थर पे सब तो पीछे है पशु देवी वैसे अखरी अर्थ ने जो पास दे है पिछे है मनुख पशुआ पिछे छोड़ आया है परमात्मा होना अजे बाकी छोड़ आया है पशुआ न पिछे लेकिन पिछे की खिच बड़ी पिछे की तलब बड़ी है पिछला जीवन अचेत जीवन सी। अचेत जीवन दुख नहीं जैसे बेहोश मनुख पीड़ा तो बाला है, पीड़ा के चल, चल रही है पर पीड़ा महसूस हो सके वो महसूस करने का मादा ही सुनता है जो पीड़ा महसूस ही नहीं कर सकता तो फिर पीड़ा तो ਛੁਟਕਾਰੇ ਦਾ ਸਾਧਨ ਛੁਟਾਣਾ ਤੇ ਬਹੁਤ ਕਠਿਨ ਹੈ ਕਠਿਨ ਕਦੀ ਕਦੀ ਮਨੁੱਖ ਥੋੜਾ ਸੁਚੇਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਈੜਾ ਮਹਿਸੂਸ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਮਨੁੱਖ ਫਿਰ ਅਚੇਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅਫੀਮ ਖਾ ਕੇ ਗਾਂਜਾ ਖਾ ਕੇ ਸਲਫਾ ਪੀ ਕੇ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ ਮੰਗ ਪੀ ਕੇ ਗਏ ਜੀ ਕਹ ਲੋ ਸ਼ਰਮਨ ਜੋ ਥੋੜਾ ਸੁਚੇਤ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਯਾਤਫਸ बिल्कुल इस जीवन तो छाल मार के अके लं जाए यह थोड़ा जि जो सुचेत हो अचेत हो इस पर बिना जी नहीं सके नहीं जी सके जब अचेत हो तो फिर नशा करके अचेत हो जाए जैसे पशु अचेत है। वो दुख नहीं महसूस करना पशु तो परिवार जिम्मेवारी भी नहीं है क्यों परिवार की समझ ही कोई नहीं भैन सामने खड़ी है पशु कोई समझ नहीं आज सामने खड़ा है पशु न कोई समझ नहीं नान के सौड़े सारे संबंध मौजूद ने समझ नहीं परिवारक जिम्मेवारी का बोझ पशु दे नहीं क्योंकि समझ नहीं समाजिक जिम्मेवारी का बोझ पशु चुकते नहीं क्योंकि समझ नहीं राजनैतिक जिम्मेवारी का बोझ पशु दे नहीं क्योंकि समझ नहीं धार्मिक जिम्मेवारी पशु निभा क्योंकि समझ नहीं इस वास्ते पशु सुखी कई दफा मनुख अचेत इस वास्ते होना चाहता है मैं भूल जावा सामाजिक जिम्मेवार मैं भूल जावान धार्मिक जिम्मेवार मैं भूल जावा राजनैतिक जिम्मेवार मैं फिर पशु हो जावा मैं फिर पशु हो जाव सुख या अचेत होने या परम सुचे पूर्ण सुचेत हो अर्ध चेतन अर्ध चेतन अर्ध चेतन अगरंग है एक दत्त कम कर दूसरी ने एक काम कर दिए दूसरी ने दुख का तो बोध हो गया इसको तो छुटकारा किवे हुए इसका बोध कोई नहीं इसका पता नहीं इनको कहें अर्ध चेतन पूर्ण चेतन जगत दुख है जन्म दुख है जीवन दुख है मरण दुख है इसका बोध है और इसका भी बोध चेतन, बड़े बड़े दार्शनिक, चिंतक फिलोसफर महान स्याण ज्ञाता, छोटे साइंटिस्ट इस सारी दे सारे भी सारे अर्ध चेतन ने पूर्ण चेतन नहीं चेतन यही कारण है कि इन दिंदगी दुख होती हो है परेशानियों व्यतीत होती हैरान कि कविया कवि चाहे हिंदी के ने पंजाबी ने उर्दू या इंग्लिश किसी भी भाषा ने चिंतक कवि दार्शनिक कवि ਇਕੁੱਲ ਸਮਾਧੀ ਲੈਣ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣਗੇ ਸ਼ਰਾਬ ਖਾਣੇ ਅਸਲ ਲੜਦੇ ਆਪੋ ਦੇ ਚ ਬੈਠੇ ਨਿਰਣੇ ਝੋਮਦੇ ਰਹਣਗੇ ਉਤਤਮ ਅੰਦਾਂ ਦੇ ਮਿਲਣਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕਵਤਾ پڑھਦੇ ਸਿੰਧ ਦੇ ਸਭਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਵੀ ਕਵਤਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸਭਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਟਗਮਗਾ ਕੇ ਗਿਰੇ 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 ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਉਂ अर्ध चैतन्य या ते पूरा अचेत है पशु सुखी हो गएगा या पूर्ण सुचेत है संत आनंदित हो गएगा अर्ध चेतन दुखी हो गएगा अर्ध चेतन जिम्मेवारी निभानी पैंती है समाधि अर्ध चेतन जिम्मेवारी निभानी पैंती है परिवार राजनेता, अर्ध चेतन धार्मिक जिम्मेवार जब सब कुछ बोझ की तरह महसूस करता है तो फिर पशु हो जाना चाहता है फिर पशु हो जाना चाहता है भावे प्रकृति है इसनों मनुष्य बनाया कि तो फिर पशु हो जाना चाहता है कारण सुख या पशु होने आनंद परम सुचेत मनुष्य ते दुखी रहेगा मनुष्य अर्ध चेतन ये मनुष्य चाहे दार्शनिक है चाहे फिलोसफर है चाहे साइंटिस्ट है चाहे छोटी का हुकमरान है छोटी का सेना है चाहे प्रजा दौ है चाहे हुकमराना दे दों है सब दुखी है, सब दुखी सब दुखी, सब दुखी. फर्क सिर्फ इतना है कुछ, कर देने, कुछ कर दे। कबूल कर लें लेंगे कुछ कबूल नहीं कर करते मेरे देखे महान स्याण कबूल लें कर लेंगे ने महामूरख कबूल नहीं करते कबूल नहीं करते और फिर जीवन दुख बिजली जब मैं बेड़िया बेड़िया ही नहीं मनता जब मैं जेल न जेल ही नहीं मनता जब मैं हदकड़िया हदकड़िया ही नहीं मनता तो इन्हों तोड़ के आजाद होने का ख्याल भी नहीं पैदा हो सरते तो कोशिश भी नहीं हो सके, तो मनुखता ऐसा यतन कर रही दिखाई नहीं दे जगत ते दुख है बाबा फेर कम लोग मैनू भी भुलेखा से मैं दुखी बाकी तो मौजा ही करते पहने क्योंकि जिस को हाल पुछद की हाल चाल है मौजा बड़े आनंदित हम फरीद जैसा कुछ गलत बयानी से कर नहीं सकते तो फ्री कहता फिर मैं धारणा बनाई सिर दुखी थे मैं आ, थे तो मैं बाकी सब मौजा करते पैने क्योंकि जिस को आनंद भ्रांति अज मिट गए ਪਰੀਦਾ ਮੈਂ ਜਾਣਿਆ ਦੁੱਖ ਮੁਝ ਕੋ ਦੁੱਖ ਸਬਾਇਆ ਜਗ ਉੱਚੇ ਚੜ ਕੇ ਦੇਖਿਆ ਤਾਂ ਘਰ ਘਰ ਇਹ ਅਗ ਮੈਂ ਨਿਵਾਨ ਵਿੱਚ ਖੜਾ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦੇ ਸੀ ਦਰਸਨ ਉੱਚੇ ਚੜੇ ਬਿਨਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਔਖਾ ਹੈ ਜਿਤਨੇ ਚਿਰ ਤੱਕ ਕੋਈ ਮਨੁੱਖ मनुखता तो ऊंचा ना उठे मनुखता तो भी कोई उचे हैं देवते उचे हैं संत जब कोई समझ ऊंचा करता है मनुख भी समझ तो ऊंचा करता है अपने आप उच्चे चढ़ के देखया तो घर घर आ अग जैसे ऊंची इमारत पे खड़े हो जाई कि सारा शहर दिखाई देता है किस किस घर धुआं निकल रहे यह भी दिखाई देता है सारे घर धूं निकल रही हो भी दिखाई देता है बबा मैं उच्चा चढ़िया हर घर बल दे दिखाई देते हैं हर मनुख दुखा की भटरी जल रहे सड़ रहे पीड़ित यहाँ भी नहीं मिट अगर मिट जाती तो सिंघासन छोड़न की लड़ नहीं गौतम बुद्ध को बरतरी गोपी पीड़ा परिवार संबंधा नहीं मिटेगी वरना सारे गृहस्थी सुखी होने चाहिए चाहिए ये गल है कि परिवार के सारे संबंध मनुख ने इसे कल्पना करके जोड़े ने सुखा के संबंध ने और यह हकीकत है मनुख को पुत्र की लड़ नहीं बिल्कुल लड़ नहीं सुख की लड़े पुत्र तो पीड़ा मिलन लग है दुख मिलन लग है संबंध दुश्मनी बदल जाता है रिश्तें दराड़ पै मनुखरा नहीं चाहिए सुख चाहिए अगर पैरा तो दुख मिल रहा है तो भाईचारा खत्म हो गया सामने तो दुश्मन खड़ा है मनुखन मां बाप नहीं चाहिए सुख चाहिए मां तो पीड़ा मिल रही है पिता तो दुख मिल रहा है संबंधा विचिन होंद कोई मां पुत्र समाज जीवन देश, बहुत मुदाफलत कर लग पाए और ये मुदाफलत जब उसने दीवार की तरह खड़क दी है तो पुत्र भी समझ है कि मां मेरे लिए पा एक ना हो तो ठीक है एक पासे हो जाए तो ठीक और इसे तरीके मनुखन पिता नहीं चाहिए सुख चाहता है मनुख्र नहीं चाहिए सुख चाहिए चाहता है मनुखनी भी नहीं चाहिए सुख चाहिए यूरोपालवन पैंतालीस फीसल फीसदी शादिया तलाक हो जाती जाए और अमेरिका के कैलीफोर्निया सूबे द त्रियासी फीसदी शादियां तलाक हो जाए टुट जाता सुख कारण मनुखन पति नहीं चाहिए पत्नी नहीं चाहिए हकीकत है चाहे कोई कितना आके मेनु पत्नी बहुत प्यार है पति नाल बड़ी गहरी मनुख मनुखन पत्नी नहीं चाहिए सुख चाहिए मनुखन पति नहीं चाहिए सुख चाहिए पत्नी तो दुख मिल रहे हैं पति तो कलेश मिल रहे हैं रिश्तिया देते के तलाक तक नौबत पहुंचद देर नहीं दिखा दे। मनुखन भी नहीं चाहिए सुख चाहिए किसी डाकू ने सीने दिते आके पिस्टल रखे और आखिया जेब जितना धन है दे अगला कहना है लड़ दे मनुख नहीं चाहिए सुख चाहिए मनुखन जीवन नहीं चाहिए जिंदगी नहीं चाहिए, सुख चाहिए है जिस दिन पता चल जाए जिंदगी ही पीड़ा है जिंदगी ही दुख है खुदकशी तो कर भी देर नहीं लगती आत्महत्या कर आत्म करद भी देर नहीं लगती जिंदगी छोड़द भी देर नहीं लगती मिलन भी इस तरह दुनिया में बनते किसी ने मां बाप न छोड़ किसी ने राह छोड़े किसी ने मित्रों को छोड़ किसी ने पुत्रांोड़िया किसी ने पत्नी छोड़िया किसी ने पति छोड़े ने धन संपदा छोड़या और किसी ने अपनी जिंदगी ही छोड़ दिता ही ध्यान कर दिया नहीं चाहिए प्राणा प्यास से है सुख देवी तलाश ते है सुख देवी पर झोली दिवाय दुखा तो रही है कलाश ही लाजमी नहीं, नहीं तलाश सही थान पे की जाए यह भी बड़ी लाजमी है जैसे कोई रेत पाके तेल क्ड की कोशिश करे चाहिए का तो ते ते तेल है पर रेत नाल तेल नहीं मिलते तिलों पीण नाल तेल मिलते तलाश तो ठीक है चाहत त ठीक है पर चाहत का ठीक होना ही काफी नहीं साहत की जिथों सही ढंग पूर्ति हो सकती है इसका बोध होना भी बड़ा लाजमी बहुत लाजमी है इस वास्ते क्या पीड़ा है अग्ञान एक अवगण है अग्ञन एक ही पाप है अग्ञान और एको जिंदगी की मुसीबत है अग्ञान एक ही मूरखता है अग्ञन और एक आनंद है अग्ञ ज्ञान ही भगवान है वेद ही भगवान है भारत देश ही बहुत प्राचीन समय पर तो कह रहे हैं ज्ञान ही भगवान है धन गुरु गोविंद सिंह महाराज कह रहे हैं ज्ञान गुरु आत्म उपदेशो नाम विभूत लगाओ ज्ञान परमात्मा है ज्ञान गुरु है ज्ञान भगवान है तो फिर अज्ञान शैतान है अज्ञान द जीना शैतानियत द जीना ज्ञान द जीना भगवान द जीना शैतानियत दुख शैतानियत पीड़ा शैतानियत कलेश है